This is molarity. Molarity is defined as molarity. Molarity is defined as molarity is defined as is defined as the number of moles of solute, number of moles of solute present in 1 liter solution. 1 liter solution. Mathematically, it can be written as m is equal to number of moles of solute upon volume of the solution. Volume of the solution in liter. This is the mathematical expression for molarity. It can be better understood if we took some examples. It will be better understood. Let one example. Question number 1. What will be the molarity of a solution? What will be the molarity of this of a solution? Molarity of a solution which contains 5.85 gram of NaCl in 500 ml solution. A question is, what is the molarity? You know molarity of the solution. M is equal to number of moles of solutes, number of moles of solute upon volume of the solution in a liter. This is the expression. Number of moles of solute, you know weight. If number of moles solution is small, and this is weight upon molecular weight, you know weight is given to you, that is 5.85, and molecular weight of sodium, this is 23, this is 35.5, this will be 0.1. Only remaining is volume of the solution. Volume of the solution, it is also given 500 ml. 500 ml, if you express in terms of a liter, it will be 500 upon 1000, 20 cut out, 0.5. number of mole of solute in place of number of mole of solute, 0.1, in place of volume of the solution, 0.5, it will be 1/5 or 0.2 m. this is the answer. Next, question number 2. Here this is question number 2 for you. Dissolving 120 gram of urea, molecular weight has been given, in 1000 gram of water, give solution of density this much. The molarity solution will be what? Dissolving 20 gram of urea, here 120 gram is solute, in 1000 gram of water, 1000 is solvent. You know solvent solution is equal to solvent plus solute. That means weight of the solution will be how much? Weight of the solution is equal to 1000 plus 120 is equal to 1120. This is weight of the solution. And the density is given. Density, you know, mass per unit volume. That is density 1.15, mass of the solution is 1120, that implies 1120, volume of the solution you have to derive, V is equal to 1.15, that means V will be 1120 upon 1.15. After calculation, you will get 974. Then come to the expression molarity. M is equal to number of moles of solute
moles of solute upon volume of the solution solute by upon volume of the solution in liter. इसको एक्सप्रेस कर देने से ये ml है, इसको लीटर में इफ यू विल एक्सप्रेस इन लीटर इट विल बी 0.974 लीटर. ये एक्सप्रेशन जो मिल गया खाली नंबर ऑफ मोल ऑफ सॉल्यूट, नंबर ऑफ मोल सॉल्यूट यू नो वेट अपन मॉलिक्यूलर वेट. आई हैव ऑलरेडी टोल्ड यू वेट इज 120, मॉलिक्यूलर वेट इज गिवन 60, वॉल्यूम ऑफ द सॉल्यूशन इज 0.974. सॉल्व इट, दिस विल बी 2 अपॉन 9.974, इट विल बी 2.05. दिस इज द राइट आंसर. दिस हैज बीन आस्क्ड इन द 2011 IIT. ये क्वेश्चन पूछा गया था. नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 3. दिस इज द क्वेश्चन, द मोलारिटी ऑफ ए सॉल्यूशन ऑब्टेंड बाय मिक्सिंग 750 ml ऑफ 0.58 HCl, 250 ml ऑफ 2m HCl. दोनों HCl है, सॉल्यूशन जो मिक्सिंग हो रहे हैं ना दोनों सेम सॉल्यूशन में, सेम टाइप का सॉल्यूशन है, ये भी HCl HCl बट हैविंग डिफरेंट वॉल्यूम एंड डिफरेंट मोलारिटी इट इज बीइंग मिक्सिंग. ये सब क्वेश्चन के लिए एक फॉर्मूला है, व्हाट इज द मोलारिटी ऑफ द मोलारिटी ऑफ द सॉल्यूशन ऑब्टेंड बाय मिक्सिंग, दैट मीन्स ए मोलारिटी मिक्स. एक फॉर्मूला है, इफ MIX द मोलारिटी ऑफ द मिक्सचर बाय मिक्सिंग ऑफ टू लिक्विड, इट हैज वन फॉर्मूला दैट इज M1 V1 प्लस M2 V2 अपन V1 प्लस V2. हियर M1 इज गिवन टू यू, डायरेक्ट विल पुट M1 इज गिवन टू यू. व्हाट इज M1 राइट डाउन पर, M1 इज गिवन टू 0.5, V1 इज गिवन टू यू 750, M2 इज गिवन टू यू 2m, V2 इज गिवन टू यू इज 250. पुट द वैल्यू इज इक्वल टू M1 0.5 इंटू V1 750 प्लस M2 2 इंटू V2 250 अपन V1 प्लस V2 750 प्लस 250. दिस इज 375 प्लस 500, दिस इज 1000. 538875 अपन 1000, दैट इज 0.875 m. आंसर इज फॉर यू, इफ द डेंसिटी ऑफ द मिथानॉल इज 0.8 kg/L इनवर्स, व्हाट इज इट्स वॉल्यूम नीडेड फॉर मेकिंग 4 L ऑफ इट्स 0.25 m सॉल्यूशन. यू नो दैट मोलारिटी m इज इक्वल टू नंबर ऑफ मोल्स ऑफ सॉल्यूट, नंबर ऑफ मोल्स ऑफ सॉल्यूट अपन वॉल्यूम ऑफ सॉल्यूशन इन लीटर. दैट इम्प्लाइज m इज गिवन 0.25, नंबर ऑफ मोल्स ऑफ सॉल्यूट इज नॉट नोन टू यू, नंबर ऑफ मोल्स ऑफ सॉल्यूट, वॉल्यूम ऑफ द सॉल्यूशन इन लीटर गिवन 4, दैट इम्प्लाइज नंबर ऑफ मोल्स ऑफ सॉल्यूट विल बी, नंबर ऑफ मोल्स ऑफ सॉल्यूट विल बी 4 × 0.25 इजिकल टू 1 mole. सॉल्यूट इज मिथानॉल, यू नो 1 mole ऑफ मिथानॉल वेट इजिकल टू 32 g. दैट मीन्स 1 mole ऑफ सॉल्यूट मीन्स 1 mole ऑफ मिथानॉल, दैट मीन्स 32 g ऑफ मिथानॉल इज प्रेजेंट इन द सॉल्यूशन. आई हैव ऑलरेडी टोल्ड दैट एक सिस्टम में कुछ सॉल्यूट है, आप उसको कितना डाइल्यूट कराइए
नंबर ऑफ मोल्स ऑफ सॉल्यूट में पर लीटर में भी चेंजेस, कि वेट ऑफ द सॉल्यूट पर लीटर में भी चेंजेस, बट वेट ऑफ द सॉल्यूट एंड नंबर ऑफ मोल ऑफ द सॉल्यूट विल रिमेन कॉन्स्टेंट व्हाट एवर यू विल मेक इट डाइल्यूटेड। दिस इज द फंडा। मीन्स ये 4 लीटर तक डायल्यूट हुआ है। इनिशियली जो था जितना ग्राम का मिथानॉल पहले था, अभी भी उतना ग्राम का मिथानॉल है, कितने भी डाइल्यूट किया जाए। अभी 32 ग्राम ऑफ सॉल्यूट हम लोग को इधर मिला है, लेकिन इधर जो है तो डेंसिटी ऑफ मिथानॉल इज 0.8 के जी पर लीटर। डेंसिटी 0.8 के जी लीटर इनवर्स, और 0.8 इज इक्वल टू 0.8 ग्राम मिलीलीटर इनवर्स, सेम चीज़ है। इसका मतलब ये डेंसिटी का मतलब क्या मैंने डिनोट करता है, इन 1 ml ऑफ सॉल्यूशन दर इज प्रेजेंस ऑफ 0.8 ग्राम ऑफ मिथानॉल, इन 1 ml ऑफ सॉल्यूशन दर इज प्रेजेंस ऑफ 0.8 ग्राम ऑफ मिथानॉल। दैट इम्प्लाइज 0.8 ग्राम ऑफ मिथानॉल इज प्रेजेंट इन 1 ml वॉल्यूम ऑफ सॉल्यूशन। जब 0.8 ग्राम ऑफ मिथानॉल प्रेजेंट इन 1 ml वॉल्यूम ऑफ सॉल्यूशन, एक्चुअली वी हैव गॉट 32 ग्राम। 32 ग्राम ऑफ इथानॉल प्रेजेंट इन हाउ मच, 1/8 1/0.8 × 32। इफ यू कैलकुलेट इट विल गिव 40 ml। दिस इज द आंसर।